अरिया से अरुण कुमार की रिपोर्ट। पूर्व रेल मंत्री ललित नारायण मिश्रा की पुण्यतिथि फाबिसगंज रेलवे परिसर में मनाई गई। मौलाना मुश्ताक अहमद मेमोरियल सोसाइटी फाबिसगंज के सौजन्य से फाबिसगंज स्टेशन परिसर स्थित भारत सरकार के पूर्व रेल मंत्री स्व ललित नारायण मिश्र का 45वां पुण्यतिथि मनाई गई। अरिया से अरुण कुमार की एक रिपोर्ट। इस मौके पर उपस्थित लोगों द्वारा रेलवे परिसर में स्थित स्व ललित बाबू के स्मारक स्थल पर उनके तैलीय चित्र पर माल्यार्पण कर पुष्पांजलि दी गई। उपस्थित वक्ताओं द्वारा उनके जीवन पर प्रकाश डालते हुए कहा कि स्व ललित मिश्र रेल मंत्री रहते हुए अनेकों कार्य किए। उन्होंने अपने जीवन काल में फाबिसगंज समस्तीपुर सहित कई रेल परियोजनाओं पर कार्य किए थे। उनके मौत के बाद कई परियोजना पर ग्रहण लग गया है। 3 जनवरी 1975 को उनकी मौत के बाद उनके पार्थिव शरीर को फाबिसगंज रेलवे परिसर में उक्त स्थल पर रखा गया था। तभी से उक्त जगह उनके स्मारक बनाया गया। वक्ताओं ने कहा कि ये जनवरी को बम से विरोधियों ने उड़ा दिया था, चाहे जो भी व्यक्ति हो, लेकिन ललित बाबू का सपना था इस सीमांचल क्षेत्र के रेलवे लाइन पर अलग नक्शा देना। उनका था वीरपुर से लेकर गलगलिया तक या यहाँ से लेकर सहरसा सुपौल होते हुए दरभंगा तक इत्यादि रेलवे का जाल बिछाना। लेकिन दुर्भाग्य की बात है कि भारत सरकार में जो भी रेल मंत्री का विभाग संभाला, इन पर ध्यान नहीं दिया। अभी तक यहाँ के नागरिकों का मांग है कि फारबिसगंज रेलवे स्टेशन पर उनकी प्रतिमा बैठाई जाए, लेकिन दुर्भाग्य की बात है कि यहाँ के नागरिकों या विभिन्न संस्थाओं द्वारा बार बार मेमोरेंडम दिए जाने के बावजूद भी अभी तक उनकी प्रतिमा का अनावरण यहाँ नहीं किया गया, जो काफ़ी दुखद है। हम पुनः मांग करते हैं कि फारबिसगंज रेलवे स्टेशन पर सरकार द्वारा उनकी प्रतिमा स्थापित की जाए ताकि उनके प्रति सच्ची श्रद्धांजलि हो सके।